एक पेड़ माँ के नाम और लाखों पेड़ अमीरों के नाम। एक तरफ मोदी जी बात करते हैं कि पेड़ लगाओ, पेड़ हमारी नेचर के लिए बहुत ज़रूरी है, और दूसरी तरफ अपने अमीर दोस्तों को लाखों पेड़ गिफ्ट कर दिए जाते हैं काटने के लिए। आप हस्देव का एग्जाम्पल ले लो, वहाँ पे लाखों पेड़ काटे गए। सिंगरौली का एग्जाम्पल ले लो, वहाँ लाखों पेड़ काटे गए। और उससे भी बड़ी बात, अंडमान निकोबार में तो 9.5 लाख पेड़ काटे जाएंगे, जो गवर्नमेंट बोल रही है। असल में तो उसका 10 गुना काटा जाएगा। लेकिन हमें क्या ही फ़र्क पड़ेगा? हमें फ़र्क तभी पड़ेगा जब बात हिंदू मुस्लिम की आएगी, बात धर्म की आएगी। हमें अपना धर्म बचाने से मतलब है। धर्म रहना चाहिए, चाहे खाने को खाना रहे ना रहे, सांस लेने को ऑक्सीजन रहे ना रहे, जीना मुश्किल हो जाए फिर भी बस धर्म रहना चाहिए। क्योंकि ऑक्सीजन तो मोदी जी कहीं ना कहीं से तो ले आएंगे, बस धर्म नहीं मिटना चाहिए।